हेलो दोस्तों, हमने मंगाया है अमेज़न ऐप से एक 4x4 मॉन्स्टर ट्रक थार और इसको चलाकर देखेंगे कैसा चलता है। तो भाई ये हमारा रहा रिमोट जो कि चल रहा है। इसमें मैंने सेल लगा दिया और देख सकते हैं थार कुछ इस तरह का है और इसका आगे का पार्ट भी खुलता है और इसका फाटक भी खुलता है। तो दोस्तों इसको मैंने ऑन कर दिया, चला कर देखेंगे कैसे चलता है।